जब हम किसी मोबाइल की डिस्प्ले को चेंज करते हैं तो उसकी पुरानी वाली डिस्प्ले को जब निकाल कर देखते हैं तो कई बार उसमें जहाँ पर हमें ग्लू लगाना होता है उस जगह पर फेविक्विक लगा हुआ दिखाई देता है। फेविक्विक जो कि साफ़ नहीं हो पाता है, कितना भी कर लो गंदगी रह ही जाती है, जिसकी वजह से अगर हम नई डिस्प्ले को लगा देंगे तो उसमें वाइट से डॉट वगैरह दिखाई देंगे, सफाई नहीं आ पाएगी। तो हम उसके लिए क्रोम के किनारे से जहाँ पर हमें ग्लू लगाना होता है उस जगह पर नीचे नीचे हम टेप लगा लेंगे इस तरह से। ये चारों तरफ से मैंने इसको वाइट टेप जैसे किया हुआ है। ये अब इसके किनारे से हम जब यहाँ पर ग्लू लगाएंगे तो ये किनारे पर जो फेविक्विक या कुछ गंदगी लगी हुई साफ़ नहीं हो पा रही है, वो सफाई से साफ़ हो जाएगी और ये डिस्प्ले पर भी इसकी कोई ख़राबी दिखाई नहीं देगी। तो थैंक्स फॉर